हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में हम एक पीसी असेंबल करेंगे i5 9th जनरेशन, और जिसमें हम लगाएंगे गीगाबाइट का H310M मदरबोर्ड, 8 GB रैम, i5 9th जनरेशन CPU, 240 GB SSD, CPU फैन और 4 GB का ग्राफिक कार्ड और कैबिनेट पावर सप्लाई के साथ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले क्या करेंगे कि मदरबोर्ड के ऊपर CPU, रैम और CPU फैन को कनेक्ट करेंगे। CPU की सॉकेट को ऐसे खोलेंगे। दोस्तों, ये है i5 9th जनरेशन। तो आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे 2 कट बने हैं दोनों साइड में। ऐसे ही कट आपको सॉकेट में भी मिलेंगे, यहाँ पे और यहाँ पे। इन कट को आपस में मैच करके CPU को आराम से यहाँ पे बिठा देंगे, ताकि हमारे कोई पिन वगैरह डैमेज ना हो, बिल्कुल आराम से। और सॉकेट को बंद कर देंगे। और अब थोड़ा सा CPU पेस्ट इस पे लगा देंगे, यानी कि कूलिंग पेस्ट। अब CPU फैन को लगाएंगे। चारों होलों को ऐसे मैच करके लगाना है इसको। ये भी बड़े आराम से और ध्यान से लगाना है, ताकि कुछ डैमेज वगैरह ना हो। फैन को बिठाने के बाद ऐसे किसी टेस्टर से इसको क्लॉकवाइज घुमा देंगे, प्रेस करके। क्लॉकवाइज मतलब इस साइड को, ताकि ये टाइट हो जाए। तो दोस्तों, ये हमारा CPU फैन भी फिट हो गया। अब इसको कनेक्ट कर देंगे। ये जो इसका कनेक्टर है, ये CPU फैन कनेक्टर मदरबोर्ड पे है, इसको लगा देंगे। इसमें भी दोस्तों ये कट बना हुआ है, और यहाँ पे भी कट बना है, इसको भी मैच करके लगाएंगे। ध्यान रखना है कि ये जो वायर है फैन से टच ना करे। और अब रैम लगाएंगे। दोस्तों, ये है 8 GB रैम DDR4। दोस्तों, इस पे भी रैम का जो स्लॉट है उसमें एक कट बना है, और रैम के अंदर भी एक कट है, इसको भी आपस में मैच करके लगाना है। इसको भी अच्छी तरह प्रेस कर देंगे और ये क्लिप बंद कर देंगे। तो दोस्तों, CPU फैन और रैम और CPU मदरबोर्ड पे कनेक्ट हो गई। अब इसको हम कैबिनेट में फिक्स करेंगे। तो दोस्तों, ये हमारी कैबिनेट है, पावर सप्लाई इसमें लगी हुई है। अब हम इसमें मदरबोर्ड को कनेक्ट करेंगे, और हार्ड डिस्क को भी कनेक्ट करेंगे, और ग्राफिक कार्ड को भी लगाएंगे। सबसे पहले ये जो पावर सप्लाई की वायर है, इसको साइड में कर देंगे। ये सिस्टम फैन है, इसको भी कनेक्ट करेंगे बाद में। और इस तरीके से मदरबोर्ड को बड़े ही आराम से और ध्यान से इसमें रखेंगे। आराम से इसको भी करना, ताकि कोई मदरबोर्ड पे कोई स्क्रैच ना पड़े, और जिससे मदरबोर्ड हमारा डैमेज ना हो। और इसमें 6 स्क्रू होते हैं मदरबोर्ड के, 1 2 3 4 5 और 6। इनको कस देंगे।
स्क्रू को अच्छे से टाइट कर देंगे ताकि मदरबोर्ड लूज ना रहे। दोस्तों इस प्रकार से मदरबोर्ड को हमने कैबिनेट में फिक्स कर लिया। अब दोस्तों पहले हम SSD को फिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये है 240 GB गीगाबाइट की SSD। अब दोस्तों कैबिनेट के हिसाब से आप इसको यहाँ भी माउंट कर सकते हैं और यहाँ पे स्पेस बना यहाँ भी कर सकते हैं। ये वाले 4 स्क्रू टाइट कर देंगे। इस तरीके से चारों स्क्रू टाइट कर देने हैं। इन स्क्रू को बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना, हल्का सा टाइट करना है। अगर हम इसको ज़रूरत से ज़्यादा टाइट करेंगे तो कार्ट्रिज में थोड़ी प्रॉब्लम भी आ जाती है कई बार। तो दोस्तों ये हमारी SSD भी कनेक्ट हो गई। अब हम इसके मदरबोर्ड के कनेक्शन करते हैं। सबसे पहले पावर सप्लाई देंगे इसको। सबसे पहले ये 24 पिन कनेक्टर है, इसको लगा देंगे। इसको लगाना है यहाँ पे 24 पिन कनेक्टर। इसमें भी ये साइड में क्लिप बना है, इसको देख के आप अटैच करेंगे। ट्वेंटी 4 पिन कनेक्टर के बाद एक ये 4 पिन है जिसको हम CPU सप्लाई भी बोलते हैं। इसका कनेक्टर यहाँ पर है, इसको भी लगा देंगे। CPU के बिल्कुल साथ में होता है ये कनेक्टर 4 पिन। अब दोस्तों हमने क्या करना है, जो हमारे फ्रंट पैनल के कनेक्शन है। फ्रंट पैनल मतलब जो कैबिनेट के फ्रंट में जो पावर ऑन का बटन होता है और रीसेट का बटन होता है और पावर LED और पावर हार्ड डिस्क के पावर और साथ में ये USB साउंड और USB ऑडियो, इसको कनेक्ट करेंगे। तो ये जो फ्रंट पैनल के 4 कनेक्टर हैं, इसमें रीसेट सॉफ्टवेयर है, पावर सॉफ्टवेयर है, हार्ड डिस्क LED है। इनका कनेक्टर ये है, यहाँ पे लगाएंगे। तो दोस्तों ये कनेक्शन कैसे करने हैं, इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा, उसमें जाके आप देख सकते हैं। तो
सबसे पहले लगाते हैं पावर सॉफ्टवेयर। पावर सॉफ्टवेयर के साथ में नीचे की जो 2 पिनें होती हैं वो होती हैं रीसेट सॉफ्टवेयर। और दोस्तों ये होता है पावर एलईडी, इसको यहाँ लगाएंगे। और पावर एलईडी के साथ में नीचे दो पिन हैं, वो हैं हार्ड डिस्क एलईडी। और दोस्तों ये है यूएसबी, जो कि हमारे फ्रंट वाले यूएसबी पेन ड्राइव लगाने के लिए होता है। इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। और ये है फ्रंट ऑडियो, जो फ्रंट में ऑडियो का कनेक्शन होता है वो है। और बोर्ड पे ये है, यहाँ ऑडियो लिखा है। इसमें ये पिनों को मैच करके लगा देंगे। तो फ्रेंड्स, फ्रंट पैनल के कनेक्शन भी हमारे हो गए। अब हम हार्ड डिस्क को पावर देते हैं। तो ये वाला जो कनेक्टर है, इससे हम हार्ड डिस्क को पावर दे देंगे। इस तरीके से। और एक साटा केबल लेंगे, हार्ड डिस्क का जो साटा कनेक्शन है उसको भी कर देंगे। और हार्ड डिस्क का जो साटा केबल है, उसका दूसरा एंड है, उसको मदरबोर्ड पे 4 पोर्ट है साटा के, किसी में भी लगा देंगे। किसी एक में लगा देना है इसको। इस तरीके से। और इन केबल्स को साइड में ऐसे टैग से बांध देना, ताकि सीपीयू के फैन वगैरह में टच ना करें। अब दोस्तों हम कनेक्ट करेंगे ग्राफिक कार्ड। ये 4 GB का ग्राफिक कार्ड है, इसको लगाते हैं। इसको लगाना दोस्तों, ये वाला जो स्लॉट है ये है ग्राफिक कार्ड के लिए, ये आप देख रहे हैं। और पीछे ये इस तरह का है। तो उसको बड़े ही आराम से और ध्यान से, क्योंकि इसमें भी अगर कुछ स्क्रैच वगैरह आ गया तो ये खराब हो जाएगा। उसको हल्का सा प्रेस कर देंगे, ये लग गया। एक टिक की आवाज आएगी, ये क्लिप होता है, ये सेट हो जाता है। इसको भी एक पेज से कस देंगे ताकि ये लूज ना रहे। तो दोस्तों हमारे मदरबोर्ड के कनेक्शन हो गए, पावर के हो गए, हार्ड डिस्क के हो गए, ग्राफिक कार्ड कनेक्ट हो गया। अब ये है सिस्टम फैन। इसको किसी भी एक जो आईडी कनेक्टर है उसमें ऐसे अटैच कर देंगे। इस तरीके से। और अब जो ये वाले लूज बची हैं, जो एक्स्ट्रा हैं, क्योंकि ये किसी काम नहीं आनी, तो इनको इकट्ठा करके ऐसे इस तरीके से एक टैग लगा देंगे, ताकि ये सीपीयू में टच ना करें, फैन के अंदर या कहीं भी। इस तरीके से एक टैग से बांध देंगे इसको। इसको यहाँ साइड में ऐसे बांध देंगे ताकि ये बीच में ना आए। तो दोस्तों हमारा पीसी असेंबल हो चुका है। चलिए एक बार इसका डिस्प्ले चेक करते हैं। इसको ऑन करते हैं।
ओके, तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे डिस्प्ले आ चुका है जो कि सेटअप को शो कर रहा है। इसका मतलब हमारा जो सिस्टम बिल्कुल ओके है। और दोस्तों अब हम इसमें विंडो इंस्टॉल करेंगे। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए ताकि ऐसी वीडियो आप तक पहुंचती रहें। और आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।